तो बच्चों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ट्रक। वाओ कितने सारे ट्रक है। ये देखो ट्रक, बहुत सारे ट्रक है। ये तो पिंक, ऑरेंज, ये कौन सा कलर है बच्चों? ग्रीन, वाइट। अभी हम इसको करेंगे अनबॉक्सिंग। येलो कलर, ये लग गया। दो ट्रक। ये लग गए हमारे ट्रक। ग्रीन ट्रक। ये गई पार्किंग में। दो ग्रीन ट्रक। ये लग गए पार्किंग में। वाइट ट्रक। ये भी लग गए पार्किंग में। दो वाइट ट्रक। टुक टक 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 ठुक गए। टर्न टर्न टर्न, ये लग गए पार्किंग में। पिंक ट्रक। पार्किंग में ये भी। ये कौन सा ट्रक है बच्चों? ये आ गया पिंक ट्रक। ये देखो बच्चों, ट्रक ही ट्रक। कितने सारे ट्रक है बच्चों, देखो ट्रक ही ट्रक है ये तो। वाओ इतने सारे ट्रक। ओके बच्चों, बाय बाय।